जी तो नाजरीन आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं पंजाब का सबसे बड़ा अजूबा जो कि मुस्लिम लीग नून की जो दौरे हुकूमत था 2013 से लेकर 2018 तक तब ये जो है इसका कयाम अमल में लाया गया और यहाँ पर बताया जाता है कि 40 अरब रुपए से जो है ये मंसूबा जो है वो तामीर किया गया है मेरे पीछे जो है आपको नजर आ रहा है ये जो रोड है ये सियालकोट से जो है लाहौर की तरफ जा रही है और इसके साथ ही जो है अगर मेरा अपना साथ एक कैमरा मैन जो है वो दिखाएं मेरे साथ ये ऊपर जो ये रोड है ये इस वक्त जो है आप कह लें कि यहाँ से रावल पिंडी की तरफ मूव होती है ये सबसे ऊंचा जो पुल है ये इधर से हुआ जाता है जबकि इसी के दूसरी साइड पर आप देखें तो आपको नजर आएगा यहाँ से जो है वो सियालकोट से जो है लाहौर की तरफ जो रोड है वो जाता है और मेरे पीछे जो है ये आपको ग्रीनरी नजर आ रही है ग्रीनरी तो है लेकिन यहाँ पर मैं मालत के साथ पी एच ए ने तो यहाँ पर जो है आप कह लें कि तीन के करीब जो है ट्रेडिशनियन जो ब्रिज है वो तो बनाए गए हैं आपको नजर आ रहे हैं इससे भी रोड की खूबसूरती में इजाफा हुआ है लेकिन यहाँ पर जो है पी एच ए की जानव से जो है सफाई का इंतजाम नहीं रखा गया और आपको दूसरी तरफ आपको ये बताएं आपको दिखाते चलें कि ये जो रोड है ये आपको नजर आ रहा है इस वक्त यहाँ पर ट्रैफिक जो है बड़ी रवानी से जो चल रही है आप देखें यहाँ पे ये यह एक जो पुल है वो आपको नजर आ रहा है कि ये लाहौर से सीधा रावलपिंडी और दूसरा जो है सियालकोट से जो है रावलपिंडी की तरफ जा रहा है और एक जो पुल है जो आप कह लें कि मोटरवे जो एम टू गुजरा वाला हाफजाबाद फैसलाबाद की तरफ और शेहपुरा की तरफ से जो रोड आ रहे हैं वो सीधे उस तरफ से जो है लाहौर की तरफ टर्न ले सकते हैं जबकि दूसरी तरफ जो है रावल की तरफ और जो सीधे जाने वाले हैं वो सीधे सियालकोट की तरफ जो है सियालकोट जो एयरपोर्ट की तरफ जाने वाले जो लोग हैं या सियालकोट शहर डस्का समड़े आल वगैरह और नाड़ोवाल की तरफ जो है वो सीधे इसी रोड पर जाते हैं और आपको बताते चले कि ये चालीस अरब रुपये का जो है ये मनसूबा जो है तामीर किया गया और तब उस वक्त जो है पी एच ए ने जो है उस वक्त के एम पी तो ए जो, जो है तफीक भट्ट की सरब्राहि में आप कह रहे हैं कि बड़ा यहाँ पे काम किया ये मेरे पीछे आपको नजर आ रहा है ये देखिए ये ग्रीनरी जो है ये किस कदर जो है करोड़ों रुपए से जो है ये ग्रीनरी जो है ये यहाँ पे कायम की गई लेकिन आज कल जो है ये इसकी हस्ता हालत है और दूसरा आपको बताएं कि करोड़ों रुपए लगाकर करोड़ों रुपए लगाकर हुकूमत ने जो है इसकी सराउंडिंग में जो जगह थी पेट्रोल पंप से और जो आप कह लें कि जो खाली जगह थी वो खरीद कर जो है इसकी तमीर जो है वो अमल में लाई गई आठ अरब रुपए का ये मंसूबा था जबकि इसको फिर जो इसकी खरीदारी और दीगर जो इसके लवाजमात थे उसमें जो है चालीस अरब रुपए तक ये बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है पंजाब का सबसे बड़ा जो है इसको इंटरटेन कहा जाता है और आप इसको आपको बताएं कि इसके साथ बिल्कुल सराउंड में नीचे जो है वो पटरी है रेल रेल की पटरी है और उसके साथ वर्कशॉप्स अड्डे और आप कह लें कि जो ठेले हैं वो यहाँ पर कायम किए गए हैं और जिली इंतजामिया की जानब से है जो ये काबजीन है उनका जो कब्जा है वो आज तक नहीं छुड़वाया जा सका चालीस अरब रुपये का जो ये मनसूबा है ये उसकी खूबसूरती जो है वो माँ पड़ चुकी है इन काबजीन की वजह से जो वर्कशॉप्स हैं यहाँ पर और आपको बताएं कि यहाँ से ये इतना प्यारा खूबसूरत नज़ारा है कि यही वजह है कि गुजरा वाला को जो है मियाँ शहबाज शरीफ के इस बड़े प्रोजेक्ट की वजह से जो है मुस्लिम लीग नून का जो है मजबूत कला करार दिया गया है और वो मुस्लिम लीग नून का मजबूत क़िला साबित भी हुआ है क्योंकि आप कह लें कि दो के जो इलेक्शन थे जब मियाँ नवाज शरीफ उससे कबल नहले हो चुके थे आपको पता है कि शाह खान अब्बासी उस वक्त वजीर रहे हैं और जब हकूमत बदली और पूरे पाकिस्तान में जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ और दीगर जो उनकी इतहादी जमातें थीं उन्होंने इलेक्शन विन किया जबकि वाला में जो है मुस्लिम लीग नून ने जो है वो क्लीन स्विप किया और चौदह जो है शूबाई असम्बली की नशस्तें और सात जो है सॉरी ये छः जो हैं कौमी असम्बली की नशिस्तें जो हैं वो उन पर जो है फतेह याब हुए मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार और आपको बताएं कि अभी भी जो है आप अगर गुजरा वाला की बात करें तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है अपने साढ़े तीन साल दौर में जो है कोई भी मंसूबा जो है कोई भी बड़ा प्रोजेक्ट जो है वो गुजरा वाला के लिए नहीं लाया जा सका और चिल्ड्रन पार्क और इस तरह के दीगर जो है वो ऐलान तो किए गए लेकिन जो है गुजरावाला के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गुजरावाला क्या यहाँ से आप हम अगर आप लाहौर की तरफ रुख करें तो गुजरावालाला से लाहौर जाने वाली जो सड़क है वो इस कदर टूट फूट का शिकार है कि वो साढ़े तीन साल दौर में जो है वो जो सड़कें हैं उनकी आप कह लें कि उनकी मरम्मत तक जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौरे हुकूमत में नहीं करवाई जा सकी इस तरफ जो है वजी अजम पाकिस्तान को और जो वजी अल हैं निगरान वजीर अल हैं है, उनको इस तरह तोजह देनी चाहिए तो और लाहौर से जो है गुजरा वाला के लिए जो सड़क है उसकी तमीर करवानी चाहिए मिला ये एक बड़ा प्रोजेक्ट है एक बड़ा मंसूबा है मेगा प्रोजेक्ट है लेकिन जो ही ये गुजराव से बाहर निकलते हैं शहरी चाहे राहुलपिडी की तरफ से आ रहे हैं चाहे सियालकोट की तरफ से आ रहे हैं हाफजाबाद की तरफ से आ रहे हैं गुजरात की तरफ से आ, किसी भी तरफ से जो लोग आ रहे हैं अगर उनने लाहौर का रुख करना है तो वो इंतहाई जो है वो बुरे हालात में आप कह रहे हैं और इस कदर जो है टाइम जो है तवालत हो गई है लाहौर का जो सफ़र है वो राहुल पिंडी जी ने जितना जो है वो टाइम ले रहा है और आपको बताएं कि ये ये प्रोजेक्ट जो है आने वाले वक्तों में भी जो है आइंदा इलेक्शन भी जी भी, जी भी ए, ए, मेरा एक अंदाजा है कि मुस्लिम लीग नून को फायदा देगा बाकी ए, इसका फैसला जो है गुजराव के अवाम ने करना है पाकिस्तान के अवाम ने करना है कि वो इस प्रोजेक्ट के मुतल क्या कहते हैं अपने कमेंट्स में हमें जरूर राय देनी है कि आपको ये जो विलाग है और आप क्या समझते हैं कि मुस्लिम लीग नून जो है आइंदा इलेक्शन में इस इंटरचेंज की बदौलत जो है वो पाकिस्तान भार में या गुजरावाला में वही जो फतह जो 2018 के इलेक्शन में वो उसमें दोबारा उसी पोजीशन पे बहाल हो सकेगी या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो अपना हिस्सा जो है गुजरावालला के दार से लेगी इसके साथ ही प्रोग्राम मल्टी टास्क के साथ अहमद तो को इजाज़ दीजिएगा बहुत शुक्रियाल्ला हाफिज़